का आश्वासन? ये होना स्वाभाविक है। इनकी कुछ मांगे हैं जो एडीआईएम साहब ने सुनी है, उनको आश्वासन दिया है और ये प्रोटेक्शन की मांग कर रहे हैं। प्रोटेक्शन प्रदान किया जाता है, पेट्रोलिंग करवाई जाती है और नियमित रूप से प्रोटेक्शन है और भी प्रोटेक्शन बढ़ाया जाएगा। और हम इस घटना के पीछे के कारणों का पता कर रहे हैं। मेरी जीआरपी एसपी से भी बात हुई है, उन्होंने भी आश्वासन दिया उनकी हमारी टीम जॉइंट टीम इस घटना को जल्दी ही वर्कआउट करेंगे और अपराधी जेल में है। सर कितने घंटे जाम रहा है? ये जाम के बारे में हम पता कर रहे हैं। भाई साहब आप देखिए रात को 12-20 बजे के आसपास 3 अज्ञात आदमियों ने यहाँ पर एक गेटमैन था, उसके ऊपर जानलेवा हमला किया। एक का लेफ्ट हैंड पूरा नीचे कट करके लटक गया, दूसरे की यहाँ रिस्ट कट गई। उसके साथ एक दोस्त था, उस दोस्त के ऊपर भी काफ़ी चोट लगी है। गर्दन के पीछे कुछ पहना हथियार था उनके पास, वहाँ काटा है। गोडे के पास में गहरे जख्म हुए हैं। उनको इस तरह का अधमरा छोड़ करके चले गए। जब ट्रेन आई, ट्रेन के ड्राइवर ने गेटमैन को पाया कि गेटमैन अवेलेबल नहीं है, उसने ट्रेन को रोका। अंदर जाकर देखा तो अधमरे दो आदमी हमारे फाटक पर थे। एक गेटमैन था, एक दूसरा दोस्त। उसने अपने असिस्टेंट ड्राइवर को बुलाया, गार्ड को बुलाया, 2-3 पैसेंजर्स को साथ में लेकर के उसको ट्रेन में लेकर के गए। सोनीपत में वहाँ उतारा गया, फिर उसको वहाँ अस्पताल में भर्ती किया गया। सवेरे वहाँ से लेकर के हम अपने दिल्ली सेंट्रल हॉस्पिटल में लेकर गए और उसका इमीडिएटली ऑपरेशन स्टार्ट कर दिया गया। जो डॉक्टर्स ने बताया है कि ऑपरेशन लगभग 8 घंटे चलेगा, मतलब शाम को 5 बजे के आसपास ऑपरेशन ख़त्म होगा। उससे तो उनकी मैं धन्यवाद करता हूँ उस असिस्टेंट ड्राइवर का, जिसने सूझबूझ अपना करके ट्रेन रोकी और गेटमैन का लिया और फिर उसको ले जा करके अथॉरिटीज़ के पास में जमा किया। इसकी खबर तुरंत जो गवर्नमेंट रेलवे पुलिस है जीआरपी, वहाँ पर थाने पे दे दी गई। सर सुबह 9 बजे से लेकर अभी आधा दिन हो गया है जो रेलवे पूरे देश की रुक गई थी, इसके लिए कोई इस इंसिडेंट पर जो बाकी रेल कर्मी हैं वो खफा हो गए थे, बल्कि ऐसा इंसिडेंट हमारे साथ किसी के साथ भी हो सकता है। तो उसके लिए वो डिमांड कर रहे थे कि पुलिस की गश्त है यहाँ पर ज़्यादा की जाए ताकि ऐसा इंसिडेंट किसी और के साथ में ना हो। अब पुलिस अपना काम सुचारू रूप से करती रहती है, एविडेंसेस कलेक्ट करके उनको कोर्ट तक पहुंचाने में 12 घंटे का टाइम मिला है। जो जिस भाई को नुकसान दिया था, जो अपराधी थे, उनको 10 से 12 घंटे का टाइम लिया हमने पुलिस से। अगर गिरफ्तारी नहीं होती है तो दोबारा से, अभी तो ये कम से कम थे लेकिन पूरा डिवीजन चक्का जाम कर देंगे और ट्रैकमैन एक होकर चक्का जाम करके आगे से आगे बढ़ेंगे हम। कुंदन को मारो, हमारा ट्रैकमैन साथी जो गेटमैन है गौतम पुनिया। अभी फिलहाल में हमारे डीआरएम साहब आए मौके पर और जिसमें कि डीएससी साहब आए। हमारे ट्रैकमैन भाइयों ने ट्रैक को जो है खोल दिया है, लेकिन हमारी कुछ मांगे थी उन्होंने यस कर दिया और कुछ पेंडिंग रख दी है, जो कि जल्द ही रेलवे मंत्रालय से परमिशन लेके वो भी पूरी हो जाएगी। अभी फिलहाल में पहली जो मांग है हमारी, जो हमारे कीमैन था जो हमारा कीमैन के साथ एक बंदा और रहेगा, जिसमें कि 2 बंदे साथ रहेंगे। दूसरा जो हमारे गेटमैन थे 4 से 12 और 0 से 8,
उन शिफ्टों में हमेशा 2 गेटमैन एक हेल्पर के तौर पे रहेगा उसके साथ, और 8 घंटे की ड्यूटी जो कि रेल मंत्री सीधा हाथ बिल्कुल ठीक है, दूसरे उल्टे हाथ का लटक गया था। डॉक्टर ऑपरेशन करने में लगे हुए हैं, शाम को 5 से 8 घंटे लगातार ऑपरेशन चल रहा है। डॉक्टर कह रहे हैं बहुत जल्दी जुड़ जाएगा। खून खान जितना इसको चाहिए था, खून का सारा इंतजाम कर दिया है। देखो ऐसा चौराहे पे जा